लो जी भाई, शौक करो एक कबूतर का भाई। ये हरा कबूतर अपने दीप भाई से परचेज़ किया है मैंने, दीप सरकार। कबूतर चेक करो भाई माशाल्लाह से। ये अभी दीप भाई ने दिया मेरे को, होटल के बाहर ही ला के दिया है बिल्कुल। ये देखो कबूतर चेक करो, काले दाने में गोल्डन रिंग में बिल्कुल। हेड शेप देखो कबूतर की माशाल्लाह, हेड शेप और पलके वलके देखो कबूतर की, हर चीज़ से परफेक्ट है माशाल्लाह। ये देखो अभी कुरेज पर है कबूतर, पर पल्ला देखो। और ये कलकत्ता का ही छल्ला पड़ा हुआ है भाई, जो कलकत्ता के हैं उन्हीं से लिया है मतलब। ये देखो, ये देखो रिंग भी पड़ा हुआ है कबूतर के पैर में। कबूतर चेक करो भाई, बैठक दिखा नहीं सकता क्योंकि ऑन रोड ही कबूतर लिया है। देखो ये रोड है, पूरा रोड है।